हेलो दोस्तों, ये देखिए, ये एक दुर्लभ प्रजाति की चिड़िया है जो कि हमें 2-3 दिन पहले मिली थी। इसे चोट लगी हुई थी। चोट लगने के कारण ये उड़ नहीं पा रही थी। देखिए, इसे कौवे 2-3 कौवे मिल के मार रहे थे, जिसको हमने पकड़ा और इसको काफ़ी दवा ववा इस पे लगाया और दवा दिया, खाने को लिए भी इसको दिया कुछ, मगर इसको रिलीफ़ नहीं हुआ। और ये आज क्या 2 दिन पहले ही ये ख़त्म हो गई है, मर गई है। तो इसको ऐसे तो फेंक नहीं सकते हैं। काफ़ी प्यारी लग रही थी चिड़िया। और जिस किसी को इसका नाम पता है वो कमेंट बॉक्स में मैसेज करें। अब इसे दोस्तों हम यहाँ पे मिट्टी खोद रहे हैं। अब इसको गाड़ देंगे।